हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज डे 24 की शुरुआत की और मैं हीरा को लेकर के चल दिया बाहर की तरफ। और हीरा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। मैं कैनल से लेके इसको निकल गया और आप देख सकते हो कि काफ़ी ट्रांसफॉर्म हीरा हो चुका है। लेकिन 12th महीने का ये अभी सिर्फ 12 महीने का 12th मंथ का है। तो इस वजह से पूरा इसके ऊपर जो है अभी मसल्स नहीं आ पाएगा वो, क्योंकि उम्र का भी तकाजा रहता। कैनल से बाहर निकलने के बाद में हमको मिला एक भाई जो कि अपना डॉग लेकर के जा रहा था। और मैंने उससे बोला कि भाई साइड में लगा, देखिए हीरा के साइड में कितना बच्चा सा लगेगा। हालांकि हीरा 12th मंथ का है, लेकिन उसके बाद भी इसके सामने बड़े बड़े जो डॉग्स हैं वो भी छोटे नज़र आते हैं। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह इसकी हाइट जो है और जो इसकी चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा है। बॉडी का स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है। और फिर मैं ऐसे ही सैर कराता हुआ इसको लेकर के चल दिया। स्ट्रीट डॉग भी मिले, सब चीज़ हमें जो जो मिलनी थी मिली। उसके बाद में हम निकल गए सीधे वॉक करने के लिए। तो दोस्तों वापस आते वक्त हमें बहुत अच्छे अच्छे नज़ारे दिखे। और ये भाई देखो, गंजा गंजा तो बोलना नहीं चाहिए पर इसका मेरे को नाम पता नहीं है, तो इस वजह से मैं इसको गंजा ही बोल रहा हूँ। गंजा अपनी अम्मी को लेकर के जाता था रोज़ इस पे बिठा के बुग्गी पे, लेकिन आज अकेला जा रहा है। और मैंने पूछा भी कहाँ गई आपकी वालिदा, क्योंकि ख्याल रखना चाहिए अपने आस पड़ोसियों का, ये मुझे रोज़ मिलता है। इस वजह से मैंने पूछा कि आपकी वालिदा को कोई मसला तो नहीं है, क्योंकि हम समाज सेवा का भी काम करते हैं दोस्तों। अगर कोई इनकी मसला होता तो हम जा कर के हाल चाल मालूम करके उनको दवाई दिलवा देते। और आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये काम किया भी है। तो मैं फार्म पे वापस से पहुंच गया। और फार्म पे पहुंचने के बाद हीरा को अच्छे से रिलैक्स किया। रिलैक्सेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और अच्छे से रिलैक्स करा, बहुत देख सकते हो आप। और इसको रिलैक्स करने के बाद में ही मैं कैनल के अंदर करता हूँ। उसके बाद में हमारे जो चचा हैं वो इसको डाइट पानी सब खिला देते हैं। वो कैमरे में रिकॉर्ड करनी अभी सही नहीं है, क्योंकि अभी सीज़न का स्टार्ट हुआ है। अगर किसी न किसी वजह से कोई दिक्कत आ जाती है तो मसला ख़राब हो जाता। फिर मैंने इसको अंदर करके देखा कि भाई कबूतर, हमारे भाई ने कबूतर उड़ा दिए, क्योंकि उनकी कबूतरों की बाजी भी होने वाली है बहुत जल्द। और वो भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। ये देख सकते हो आप, एक कबूतर की 12 कबूतर की टुकड़ी है। और माशाल्लाह बहुत ही शानदार कबूतर आसमान में उड़ रहे हैं। बहुत कम नज़र आ रहे हैं लेकिन आ रहे हैं, और बहुत अच्छी तरीके से उड़ रहे हैं दोस्तों। और इनकी बाजी भी परसों है, परसों इसकी वीडियो स्पेशल रिकॉर्ड होगी किस किस के बीच में बाजी है। एक हमारा भाई है और एक अदर पार्टी है, लेकिन है गांव के ही, पिंड के ही हैं। तो आपस में प्यार से कबूतरबाजी होएगी, उसमें कोई मसला नहीं है। दोस्तों कबूतरों का तो ट्रायल चल रही है। उसके बाद मैं पहुंचा कैंप पे, क्योंकि हमने लगवाया था एक फ्री कैंप जिसके अंदर बहुत शानदार डॉक्टर आए हुए थे। और हमने उनको अवार्ड दे के सम्मानित किया, हमारी पूरी टीम ने। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। थैंक यू।